नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुनीत चौबे डिवाइन टच फिजियो एंड रिहैब एकेडमी से आपसे बात कर रहा हूं। हमारी ये जो संस्था है ये फिजियोथेरेपी और बाकी मेडिकल ग्रेजुएट्स को अपग्रेडिंग करने के लिए स्पेशल कोर्सेज हम चलाते हैं, जिसमें ड्राई नीडल थेरेपी का कोर्स लेते हैं, कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट का कोर्स लेते हैं, वर्कशॉप्स हमारी चलती हैं, कपिंग थेरेपी पे लेते हैं, मैनुअल थेरेपी पे लेते हैं, स्पाइनल रिहैबिलिटेशन के ऊपर वर्कशॉप्स लेते हैं। लगभग इस पिछले 2 सालों में हमने 2000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स को पढ़ाया है और काफ़ी सक्सेसफुल हमारा ये वर्कशॉप्स रहे हैं। प्लस ऑनलाइन मोड ऑफलाइन मोड दोनों से हम पढ़ाते हैं। हम दिल्ली भी जाते हैं, बॉम्बे भी जाते हैं, लखनऊ में भी सेमिनार्स लेते हैं, इम्फाल लेते हैं और ऑनलाइन क्लासेस भी चलते हैं। प्लस इसमें जो भी लोग आकर के जुड़ते हैं हमसे, उनमें कोशिश यही रहती है कि उनको अच्छे से अच्छा हम नॉलेज दे सकें, बढ़िया से बढ़िया काम करके दे सकें और ज़्यादा से ज़्यादा उनको हम नॉलेज दे सकें, उनके अपग्रेडिंग कर सकें। बहुत बहुत धन्यवाद आपको, बहुत बहुत धन्यवाद। आज मेरा दिल खुश हो गया सर की है ना टेक्निक देख के, सीख के और प्रैक्टिस करके मैं बहुत हो गया और बड़ा मजा आया। मैंने क्लैपिंग किया था। बेसिकली जहाँ तक मैंने स्टडी किया है कायरोप्रैक्टिक के बारे में, इट्स अ वेरी वास्ट सब्जेक्ट, ठीक है। बट 3 दिन के जो शॉर्ट पीरियड में सर ने जो समझाया है ना, मतलब सीट से लेकर के पैर तक, मतलब इट्स दी बेस्ट। मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता, क्योंकि अगर एक्सप्लेन करूंगा तो पूरा 1-1.5 घंटा लग जाएगा। बट इतना कहूँगा कि कागज में सामने कर दिया है और बहुत शॉर्ट पीरियड में इतना अच्छा एक्सप्लेन करके बताया है ना कि मतलब इसका बेनिफिट तो आप लोग लेंगे ही लेंगे, मैं तो लूँगा। बट टू गुड सर, थैंक यू सर। चौधरी सर को बहुत बहुत थैंक यू कि इतने अच्छे टीचर ऑर्गेनाइज किए हमारे। थैंक यू सर। Dr. Puneet Chaube, please break up. Wonderful. This is a really dynamic connection. और हम बार बार ये सेमिनार में डॉक्टर चौबे की प्रेजेंस को चाहेंगे। Thank you so much, sir. It is a really great honor for us, sir. Super, sir. Super. Sir. This is a really great sir. सर ये बाबा बद्रीनाथ क्या डॉक्टर पुनीत चौबे क्लिनिकल मेडिकल तो मेरा ये आपसे गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग हमसे जुड़िए और जो हमारे वर्कशॉप्स हैं उनको अटेंड करिए और एक जो अपॉर्चुनिटी है उसको अवेल करिए, प्लस अपने नॉलेज को अपग्रेड करिए और सक्सेसफुल होइए। जय हिंद, जय भारत।